ये एक पोर्टेबल डोर सिक्योरिटी अलार्म है जिसे आप कहीं पर भी रख सकते हैं दरवाजे के सामने, और जैसे ही दरवाजे से कोई घुसेगा तो इस पर अलार्म बजने लगेगा। इस पर एक लेज़र लाइट भी है ताकि आप सीधा को देख सके। तो देखिए, जब भी कोई इसके सामने आएगा इस तरह से इस पर अलार्म बजने लगेगा। और आप चाहे तो इसे खेल की मैदान में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कबड्डी जैसे गेम में एक बीच में ऐसा लाइन होता है, तो इस लाइन में आप इससे रख सकते हैं। और देखिए, जब भी उस लाइन को कोई क्रॉस करेगा तो इस तरह से ये बजर बजने लगेगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि वो लाइन किसी ने क्रॉस किया है कि नहीं। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको एक पीसीओ वर्जन ले लेना है। आप कोई भी वर्जन ले सकते हैं। इसके लिए एक आईआर सेंसर भी लगेगा, ठीक है, और एक लेज़र लाइट लीजिए और 3.7 वोल्ट का बैटरी लीजिए। और इस डायग्राम के मुताबिक आप सर्किट को जोड़ सकते हैं। तो देखिए, सेंसर का 3 पिनों में मैंने 3 जो है वायर को लगा लिया है, और फिर जो है पॉजिटिव पिन के साथ मैं इस स्विच को लगा रहा हूँ। ये मैंने सेंसर की पॉजिटिव पिन में एक स्विच को लगा लिया है, और पीसीओ वर्जर की जो नेगेटिव पिन है उसे हम सेंसर की नेगेटिव पिन के साथ जोड़ ले रहे हैं। अब जोड़ने के बाद बैटरी का भी नेगेटिव जो पिन है वो भी एक ही जगह नेगेटिव में जोड़ रहे हैं। आपको सारे नेगेटिव जो है वो एक ही जगह जोड़ना है। इसे जोड़ लेने के बाद अब आपको लेज़र लाइट को लेना है और इसमें जो वायर्स है उसको थोड़ा बड़ा कर लेना है। तो बड़ा करने के बाद हम इस पर भी स्विच को लगाएंगे। इसकी जो पॉजिटिव वायर है उसे हम लोग अंदर घुसा लेंगे, और अंदर डालने के बाद इस पर भी हम लोग स्विच को लगाएंगे। तो चलिए इस पर भी स्विच को लगा लेते हैं। आप सर्किट डायग्राम को देखकर ये सब कनेक्शन आसानी से कर सकते हैं। आप वीडियो को पॉज करके सर्किट डायग्राम को देख लीजिएगा, ठीक है। ये देखिए, लेज़र जल रहा है, लेज़र चेक हो गया। तो अब जो है सेंसर की पॉजिटिव पिन को भी हम लोग बैटरी की पॉजिटिव के साथ जोड़ ले रहे हैं। और जोड़ने के बाद अब सेंसर को भी चेक कर लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पर सेंसर में भी करंट आ गया। तो अब जो है सेंसर को लगाने के लिए हम जो बॉक्स है उस पर एक जगह बना रहे हैं आगे की तरफ। तो सेंसर को हमने लगा दिया है। अब जो सारी चीज़ है उसको कुछ इस तरह से फिटिंग कर लीजिए, और लेज़र को लगाने के लिए एक छेद बनाइए, और आगे तरफ सेंसर के ऊपर एक छेद बनाइएगा ताकि आपको सेंसर को एडजस्ट करने में आसानी हो, यानी कि सेंसर की डिस्टेंस को आप आसानी से एडजस्ट कर पाए बाहर से ही। तो अब जो है हम लोग लेज़र को भी लगा रहे हैं ऊपर। तो सभी चीज़ लग जाने के बाद आपको जो वायर्स है उसको एक जगह पर समेट लेना है, और बॉक्स की जो साइड है उसको बंद कर लेना है। तो दोनों साइड को हम लोग इस तरह से बंद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो स्विच रह गया उसे हम लोग कुछ इस तरह से लगा लेंगे। आप थोड़ा बड़ा बॉक्स ले, आप थोड़ा बॉक्स को बढ़ा ले तो स्विच भी उसी में फिट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद आपका जो पोर्टेबल सिक्योरिटी अलार्म तैयार हो जाएगा।